तो कैसे हो? आज हम आपके लिए लेके आए हैं USB C20 पावर एडेप्टर एप्पल का। हम ये लेके आए हैं C20V पावर एडेप्टर। आज हम इसका अनबॉक्सिंग करेंगे इस एडेप्टर का। अगर आप भी आईफोन यूज़र्स हो तो ये वीडियो को पूरा देखिए। और इस एडेप्टर में कौन सी क्वालिटी है और क्या है वो सब मैं आपको दिखाऊंगा। तो कुछ इस टाइप का ये पावर एडेप्टर है और इधर कुछ मैनुअल लिखे हुए हैं, तो देख सकते हो आप। देखिए इस टाइप का ये बॉक्स है। आईफोन एंड आईपैड दोनों में चलेगा ये। तो चलिए इसको अब हम खोलते हैं। तो इधर से खोलेंगे। चलिए तो जैसे हम खोलेंगे तो हमको कुछ इस तरह का पैकेजिंग में आपको ये एडेप्टर देखने को मिलेगा। ये है ओरिजिनल आईफोन का एडेप्टर। इसमें आपको डुप्लीकेट भी मिल जाएंगे, तो डुप्लीकेट से सावधान रहे। और ये है, इधर कुछ लिखा हुआ है, ये कुछ क्या पता क्या कोड है वो अपने को पता नहीं है। ठीक है, तो इसको रखते हैं हम साइड पे। पहले तो बॉक्स बंद कर देते हैं। तो मेरे चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब करें। ओके, सब्सक्राइब तो करने का ही है। तो कुछ इस तरह का हमको ये बुक देखने को मिलेगी। इसमें सब चाइनीज़ और इंग्लिश में सब लिखा हुआ है कि किस तरह से इसको चलाने का है। चलो अपने इतना सारा नहीं देखते हैं, इसको रखते हैं अभी साइड पे। अब हम आते हैं एडेप्टर की ओर। तो एडेप्टर को तो इस तरह का बॉक्स आता है, तो इसको साइड पे रखते हैं अभी। देखिए इस तरह का ये ओरिजिनल आईफोन का एडेप्टर है ये। और इधर लिखा हुआ है 20 वोट। आईफोन का सिंबल दिया हुआ है, देखिए आप देख सकते हैं। और इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। इसको आप खोलते हैं। ये है कि कुछ पन्नी दी हुई है, पन्नी को निकालते हैं। बहुत टाइट पन्नी लगी हुई है, निकल नहीं रही। तो अब इसको इधर से ही निकालेंगे। देखिए चमचमाता हुआ न्यू आईफोन एडेप्टर। आप आईफोन अगर लेते हो तो इसी एडेप्टर से चार्ज करें, बिना दूसरा कोई भी एडेप्टर आप ना यूज़ करें, नहीं तो आपको बैटरी हेल्थ में तकलीफ पड़ेगी। इस तरह का आपको ग्रिप दी हुई है और ये क्वालिटी भी बहुत अच्छी क्वालिटी है। देखिए बहुत ही अच्छी क्वालिटी दी हुई है। ये है आईफोन का पावर एडेप्टर, 20 वोल्ट का है। और बस यही कुछ है इस एडेप्टर के बारे में। तो चलिए, तो इसका अनबॉक्सिंग हो चुका है। इसमें कुछ खास था नहीं। तो मेरे चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ऐसे ही वीडियो हम आपके लिए भेजते रहेंगे। और एक और अनबॉक्सिंग करने का है जो कि कल होने वाला है। वो तो बहुत बड़ी आइटम है, तो प्लीज़ मेरी उस वीडियो का इंतज़ार करें। वो तो बहुत हेवी अनबॉक्सिंग होने वाला है, तो वो आपके लिए एक सरप्राइज है। कल प्लीज़, कल या परसों में वो वीडियो भेजूंगा आपको। तो वो वीडियो ज़रूर देखें। वो बहुत भारी वस्तु है, भारी चीज़ है। उसका अनबॉक्सिंग हम करेंगे, आपको बहुत ही मज़ा आ जाएगा वो देखने का। तो चलिए, ये एडेप्टर का अनबॉक्सिंग हो चुका है। तो आप भी ये ले सकते हो। ये मेरे को पड़ा है 1200 रुपये का। इसकी MRP शायद इधर की इधर लिखी हुई होगी। देखो 1900 रुपये MRP लिखी हुई है, दिख रही है। लेकिन ये मैंने सेटिंग में मंगाया है 1200 रुपये में, क्योंकि अपना सेटिंग हर जगह पे है। बाकी इसकी MRP 1900 लिखी हुई है और ये मैंने 1200 में मंगाया। तो आप भी अगर लेना चाहते हो ये 1200 में, तो आपको भी मिल सकता है एडेप्टर ओरिजिनल। ठीक है, तो मेरी चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब करें और नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करें। उसमें बहुत ही अच्छा अनबॉक्सिंग मैं करने वाला हूँ। ठीक है, दुआओं में याद रखिए।